साथियों, ये है फाइटोनॉमी की बेहतरीन कप सिरप जिसका आप आनंद ले सकते हैं मात्र 55 रुपए के अंदर। कोरक्स सिरप, और वो भी 200 ml का, मात्र 55 रुपए के अंदर। क्या कोई डायरेक्ट सेलिंग कंपनी आपको प्रोवाइड कर पाएगी 55 रुपए में 200 ml का सिरप, वो भी आयुर्वेदिक, और जिसकी 2 साल एक्सपायरी है। एक बेहतरीन, अगर आप खांसी से कब से परेशान हैं, खांसी से परेशान है और आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो आप इसको एक बार जरूर ट्राई करें मात्र 55 रुपए के अंदर।